हाय गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। आई होप यू ऑल आर डूइंग ग्रेट। तो आज हम लोग जा रहे हैं केप कॉड, जिसका मैंने पहले भी बार ब्लॉग बनाया था हम लोग जब केप कॉड गए थे घूमने के लिए। बट इस बार हम लोग जा रहे हैं कैंपिंग करने के लिए। सो ये फर्स्ट टाइम एक्सपीरियंस होगा कैंपिंग का। ऑल तो आज वेदर बिल्कुल ही अच्छा नहीं है, बहुत रेन जैसा है। वैसे तो अभी रेन रुका हुआ है, बट देखते हैं उधर जाके क्या होता है। और ये देखिए थोड़ा थोड़ा जो धूप है वो निकल रहा है, तो लग रहा है कि बारिश आज शाम को नहीं होगा। सो लेट्स सी, फिंगर क्रॉस्ड। तो अभी हम लोग कैंप ग्राउंड पहुँच गए हैं और धीरे धीरे हम एक्सप्लोर करेंगे। अभी बहुत टाइम है, बट अभी उसके पहले हम थोड़ी देर कॉफ़ी पी लेते हैं। हमें उसके बाद जाना है मार्केटिंग के लिए, थोड़ा बहुत चीज़ लेना है बॉनफायर के लिए। और ये देखिए जगह एलोटेड है एक एक जो कैंप है उसके बाजू में। तो आपको भी हम कैंप थोड़ा घुमा के दिखाएंगे बाद में। और इधर हम स्टॉप एंड शॉप में आए थे रात में कुछ खाने के लिए, जो ग्रिल वगैरह करना है वो सब चीज़ लेना था, और चिप्स स्नैक्स ये सब। तो वही हम ले रहे थे और लेते लेते बहुत ज़्यादा कुछ हम ले लिया जस्ट फॉर वन नाइट के लिए। बट एनीवे दैट्स फन। तो ये देखिए हमारा जो गाड़ी का ट्रंक है वो बिल्कुल भर गया है। इधर कुछ लोगों ने तो ऑलरेडी आग जलाना स्टार्ट कर दिया है। ऑल्दो अभी इतना अंधेरा भी नहीं हुआ है, बट मेक सेंस क्योंकि बारिश का भी मौसम दिखा रहा है ना, तो इसलिए शायद। चलो हम भी चलते हैं और हम लोगों का भी बॉनफायर का तैयारी करते हैं। बस ऐसे ही हमारा जो बॉनफायर है वो ऑलरेडी स्टार्ट हो गया है, और मुझे लगा थोड़ा ठंड भी लग रहा था, तो थोड़ा आग के सामने बैठ भी जाती हूँ। यस, चांदी को छोड़ी। यस, बस बस ছেড়ে দে। আদি দে। না না আদি দে। আদিস না আদিস না। আদিস না বাবা। কিচ্ছু হবে না। ভাই ভেজিটেবল হয়, এখানে কাটো ভেজিটেবল খাচ্ছে। এটা আরো বেশি জ্বলছে না কেন গো? মানে একটু সময় দিতে হবে তো, তাহলে তোদের প্রচুর এক্সপেকটেশন এদের থেকে। একটু দাঁড়া, এরাও তো কাঠ তো বলে কি মানুষ নয় নাকি? তারপর আমি তোমার কাছে কি বলবো? বলছেন এই তুই বানালি না, তুমি একটু পালা আমার বিশ্বাস করলাম। এইটা ভালো, ওইটা ভালো। और कैंपिंग हो रहा है, बॉनफायर है, खाना पीना भी चल रहा है, तो डांस तो बनता ही है, तो वो भी चल रहा है साथ में। और इधर बहुत फोर्स करने के बाद अर्घो आके ऐसे 2 ठुमका मारा। उसको डांस करने में बहुत शाय फील होता है, तो बट उसने भी किया।
और अभी हम लोग अंदर आ गए हैं क्योंकि बाहर थोड़ा थोड़ा बारिश हो रहा है। वैसे तो टाइम बहुत हो गया, अभी 10:30 ऑलमोस्ट हो गया और हमारा डिनर वैसे भी हो गया। और हम लोग पोकर खेल रहे हैं। 20% আমার সময় ধরে সেকেন্ড হয়ে গেছে 60 মানি ভাই কোনটা কালো কোনটা নীল আমাকে তো বলে দিও প্লিজ এ ভাই তোমার তো বেশি আছে तो अभी हो चुका है नेक्स्ट मॉर्निंग और आज हम लोग का चेकआउट भी है। बट कल मैं आप लोगों को भूल गई थी रूम दिखाना। इसको रूम तो बोल सकते हैं ना, तो चलो आपको मैं दिखा देती हूँ कैसा है अंदर। तो इधर ऐसे एक बेड है एंड इसके बाहर ऐसे एक छोटा सा लिविंग रूम कोजी सा है एंड देयर इज़ अ बाथरूम एंड इधर माइक्रोवेव फ्रिज भी दिया हुआ है। सो इट्स प्रीटी कूल। और अभी हम पीते हैं कॉफ़ी। सुबह का कॉफ़ी पीने का मज़ा ही कुछ अलग है। এখানে প্রতীক এবং প্রতিমের মধ্যে হাতে তাদের রেসপেক্টে আমরা এই ট্রিপটা অর্গানাইজ করি। সহদেব নিমাইয়া সহদেব সকালবেলা চান করেই আধা ঘন্টা চান द प्लेस इज़ रियली गॉर्जियस, आई मीन इट। मुझे तो बहुत ही अच्छा लगा, बहुत अच्छा एक्सपीरियंस हुआ। फर्स्ट टाइम कैंपिंग का एक्सपीरियंस था एंड दैट वाज रियली फैबुलस। एक्चुअली ये बिगिनर्स के लिए भी बहुत ही अच्छा है। मुझे लगता है कि ज़्यादा आपको बहुत ही एडवेंचरस प्लेस नहीं था एंड इट वाज रियली वेल ऑर्गेनाइज। सो मैं तो डेफिनेटली रिकमेंड करूँगी कैंपिंग के लिए। दैट्स रियली गुड प्लेस। कल बारिश भी नहीं हुआ था तो उसके लिए भी हमारा जो बॉनफायर का प्लान सक्सेसफुली हुआ है, तो इट्स रियली गुड एक्सपीरियंस। अभी हम लोग एक बीच पे आए हैं इधर और अभी तो वैसे बहुत ठंड है तो बीच पे तो नहीं जा सकते, लाइक पानी में नहीं जा सकते। बट लेट्स सी एक्सप्लोर द बीच लिटिल बिट। Don't forget to like, share